लेट्स डिस्कस स्नोरिंग। इसको हम 6 हेडिंग्स पे देखेंगे। फर्स्ट इंट्रोडक्शन, सेकंड मैकेनिज्म ऑफ स्नोरिंग, थर्ड इडियोलॉजी, फोर्थ साइड्स ऑफ स्नोरिंग, फिफ्थ सिम्टोमेटोलॉजी एंड सिक्स्थ ट्रीटमेंट। तो फर्स्ट इंट्रोडक्शन देखते हैं। स्नोरिंग क्या होता है? अनडिजायरेबल डिस्टर्बिंग साउंड होता है जो ऑकर होता है ड्यूरिंग स्लीप। तो इट इज़ अनडिजायरेबल डिस्टर्बिंग साउंड दैट ऑकर्स ड्यूरिंग स्लीप। देन सेकेंड मैकेनिज्म ऑफ स्नोरिंग 6 हेडिंग्स में आएंगे। फर्स्ट फेरिंग्स मसल्स रिलैक्स्ड, सेकेंड कॉज पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन, थर्ड ब्रीथिंग अगेंस्ट ऑब्स्ट्रक्शन, फोर्थ वाइब्रेशंस प्रोड्यूस साउंड, फिफ्थ प्राइमरी स्नोरिंग एंड सिक्स्थ कॉम्प्लिकेटेड स्नोरिंग। तो फर्स्ट फेरिंग्स मसल ना रिलैक्स होते हैं स्लीप के टाइम पे और पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करते हैं, सेकेंड हेडिंग है। देन थर्ड ब्रीथ अगेंस्ट ऑब्स्ट्रक्शन होती है। देन फोर्थ वाइब्रेशंस होते हैं सॉफ्ट पैलेट के, टॉन्सिलर पिलर्स के और टंग के बेस के, जो कि साउंड प्रोड्यूस करते हैं। देन फिफ्थ प्राइमरी स्नोरिंग होता है। तो प्राइमरी स्नोरिंग जो है ना वो एसोसिएटेड नहीं रहता है एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस से और बिना एसोसिएशन के होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के, जबकि कॉम्प्लिकेटेड स्नोरिंग उसको बोलते हैं जो कि एसोसिएटेड रहता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से। तो ये 6 हेडिंग्स है। देन थर्ड इडियोलॉजी है। इडियोलॉजी में 2 हेडिंग्स आएगी, फर्स्ट चिल्ड्रन एंड सेकेंड एडल्ट्स। तो चिल्ड्रन में क्या कॉज होता है? मोस्ट कॉमन कॉज एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी होती है। एंड एडल्ट्स में 3 हेडिंग्स आएंगी, फर्स्ट नोज या नेजोफेरिंग्स, सेकेंड ओरल कैविटी एंड ओरोफेरिंग्स, थर्ड लैरिंग्स एंड लैरिंगोफेरिंग्स। तो नोज या नेजोफेरिंग्स में ये कॉज हो सकता है सेप्टल एविएशन या टर्बिनेट हाइपरट्रॉफी कॉज हो सकता है। देन सेकेंड ओरल कैविटी एंड ओरोफेरिंग्स में जो कॉज है वो इलांगेटेड सॉफ्ट पैलेट और यूविला हो सकता है, टॉन्सिलर का एंलार्जमेंट भी हो सकता है टॉन्सिल का। देन थर्ड लैरिंग्स और लैरिंगोफेरिंग्स, तो उसमें लैरिंजियल स्टेनोसिस हो सकता है या ओमेगा शेप्ड एपिग्लॉटिस हो सकता है। देन फोर्थ है साइड्स ऑफ स्नोरिंग क्या होती है? फर्स्ट सॉफ्ट पैलेट होता है, सेकेंड टॉन्सिलर पिलर्स एंड थर्ड हाइपोफेरिंग्स। तो सॉफ्ट पैलेट में स्नोरिंग की वजह से स्नोरिंग हो सकती है, सेकेंड टॉन्सिलर पिलर्स में एंड थर्ड हाइपोफेरिंग्स में स्नोरिंग हो सकती है। देन फिफ्थ है सिम्टोमेटोलॉजी। सिम्टोमेटोलॉजी में क्या होता है? स्नोरिंग स्पाउस सिंड्रोम को क्रिएट करता है सिम्टम्स पे। तो इसमें 7 हेडिंग्स आएंगी, फर्स्ट एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस, सेकेंड मॉर्निंग हेडेक्स, थर्ड जनरल फटीग, फोर्थ मेमोरी लॉस, फिफ्थ इरिटेशन एंड डिप्रेशन, सिक्स्थ डिक्रीज्ड लिबिडो एंड सेवंथ इंक्रीज्ड रिस्क ऑफ रोड एक्सीडेंट्स। तो फर्स्ट एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस आता है, पर्सन को बहुत ज़्यादा स्लीपी फील होता है, सेकेंड मॉर्निंग में हेडेक होता है, सिर दर्द होता है, एंड थर्ड जनरल फटीग, थकान रहती है दिन भर, फोर्थ मेमोरी लॉस होता है, मेमोरी उसकी अच्छी नहीं रहती है उतनी, फिफ्थ इरिटेशन होता है और डिप्रेशन में चला जाता है पेशेंट, देन सिक्स्थ लिबिडो डिक्रीज होता है, सेक्शुअल डिज़ायर कम जाती है, सेवन्थ इंक्रीज रिस्क होती है रोड एक्सीडेंट्स की, रोड एक्सीडेंट्स की रिस्क बढ़ जाती है क्योंकि स्लीपीनेस आता है। सिक्स्थ ट्रीटमेंट है स्नोरिंग का, क्या आता है? 3 हेडिंग्स में आएगा, फर्स्ट अवॉइडेंस ऑफ अल्कोहल एक्सेट्रा, सेकेंड वेट रिडक्शन एंड थर्ड स्लीपिंग ऑन द साइड, एक्चुअली 5 हेडिंग्स है। फोर्थ हेडिंग है ये ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन रिमूवल एंड फिफ्थ यूवुलर पैरेटोप्लास्टी। तो फर्स्ट अल्कोहल को अवॉइड करना होता है, सिडेटिव्स हिप्नोटिक्स जो भी है उनको अवॉइड करना होता है, सेकेंड वेट को रिड्यूस करना होता है, थर्ड साइड में सोना होता है, एक साइड करके सोना होता है करवट बदल के, रादर देन ऑन द बैक सीधे सोने की बजाय एक साइड करके। फोर्थ ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन का रिमूवल करते हैं नोज में, नेजोफेरिंग्स में, ओरल कैविटी, हाइपोफेरिंग्स जहाँ पे भी रहता है उसका। देन फिफ्थ यूविलो पैलेटोप्लास्टी, यूविला और पैलेट का रिपेयर करते हैं। तो इसको 2 तरीक़ों से करते हैं, फर्स्ट रेडियो फ्रिक्वेंसी से एंड सेकेंड लेज़र से। तो फर्स्ट RAUPL मीन्स रेडियो फ्रीक्वेंसी असिस्टेड यूविलोपैलेटोप्लास्टी एंड सेकेंड है LAUP दैट इज लेज़र असिस्टेड यूविलोपैलेटोप्लास्टी। सो ये था स्नोरिंग। थैंक्स फॉर वॉचिंग।